वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं डोसा। चलो डोसा बनाना शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने ले लिया है 1 कटोरी चावल। तो गाइस यहाँ पे मैंने दाल ले लिया। अब हम इसे 2-3 घंटे के लिए पानी में डिबो के रख देते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैंने पानी में डिबो के रख दिया है। अब हम इसे 2-3 बार पानी से अच्छे से धो लेते हैं, फिर हम इसे डिबो के रख देंगे। सो गाइस ये रेडी हो चुका है ग्राइंड करने के लिए। तो चलो अब हम इसे ग्राइंड करते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा डोसे का बैटर जो है वो रेडी हो चुका है। देखिए हमें इसे ना ज़्यादा पतला रखना है ना ज़्यादा गाढ़ा, हमें इसे मीडियम में रखना है। और इसका मसाला मैं बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू बॉईल होने के लिए रख दिया है। तो जब आलू बॉईल होता है तो फिर हम इसका मसाला बनाते हैं। सो गाइस डोसा रेडी हो चुका है। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको डोसा कैसा लगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय। सो गाइस यहाँ पे हम